वेलकम बैक टू माय चैनल, इट्स मी एनी। और क्या हाल है आप सब लोगों के? तो जी आज ये मेरे पास है फ़ोन, क्योंकि मुझे आई डोंट नो, मेरा फ़ोन काफ़ी पुराना हो गया था। आई थिंक 3 to 4 years हो गए थे, काफ़ी पुराना। माय न्यू फ़ोन एंड गाइस दिस फोन इज वेरी स्पेशल टू मी। वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि जब तक मैं ये ब्लॉग अपलोड करूंगी, आई थिंक ये ब्लॉग में काफी टाइम के गॉट मैरिड, सो दिस फोन इज स्पेशल फॉर मी बिकॉज ये मेरे हस्बैंड का सबसे पहला गिफ्ट है मुझे, इसलिए ये मुझे बहुत ज्यादा स्पेशल है मेरे लिए, बहुत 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 ज्यादा स्पेशल है क्योंकि ये मेरे हस्बैंड का फर्स्ट गिफ्ट है मेरे लिए। इसलिए मैं आपसे ये खुशी शेयर करना चाहती थी। ये कलर मैंने डिसाइड करके दिया था, कलर इज पर्पल, आई लाइक दिस कलर। और मैं आपको इसको अनबॉक्स करके भी दिखाऊंगी कि ये फोन अंदर से कैसा दिखता है। ओके